बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप कैसे हैं दोस्तों। आज मैं आपके साथ एक ख़ास किस्म का शरबत शेयर कर रहा हूं जो मेरी दादी अम्मा का नुस्खा है और आपको भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। ख़ास तौर पे आपको पता है सर्दियां शुरू होने वाली हैं। सर्दियों में हर बंदे का गला ख़राब, उसी तरह की बीमारियां शुरू हो जाती हैं जिसमें बंदे को ठंड भी लग जाती है। उसके लिए ये शरबत बहुत ज़्यादा मुफीद है। उसके लिए हमने जो चीज़ें ली हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए हमने ये अनाब लिया है। ये एक बेरी की तरह का पौधा होता है जिस पे ये लगता है अनाब, और ये जड़ है, इसको हम मलट्ठी कहते हैं और ये जड़ की फॉर्म में होती है और ये चीनी से 50 गुना ज़्यादा इसकी मिठास होती है। ये हमारे पास गुलाब के फूल की पत्तियां हैं, ठीक है, जिसको जो आप जानते होंगे। और ये जड़ नुमा चीज़ आप देख रहे हैं, घास होती है जिसको हम बनफशा कहते हैं और ये कोई हिमालय के पहाड़ों पे 5000 किलोमीटर की बुलंदी पे होती है। ख़ास तौर पे कश्मीर, हिमालय, नेपाल वगैरह की साइड पे ये मिलती है। और इसके लिए हमने आधा किलो चीनी ली है। चले आपको ये शरबत बनाना शुरू करते हैं। हमने चूल्हे पे कढ़ाई रख ली है। अब हम इसमें 1 लीटर पानी डालेंगे। एक तोला बनफशा डालेंगे। एक तोला अनाब डालेंगे। एक तोला गुलाब की पत्तियां डालेंगे। एक तोला मलट्ठी डालेंगे। अब इसको हिलाएंगे, इसमें मिक्स करेंगे पानी में। हमने इसको पानी में अच्छी तरह मिक्स कर दिया। अब हम इसको 1 घंटे के लिए उबालेंगे इसमें, ताकि इनका रस अच्छी तरह पानी में मिक्स हो जाए। अब हम आपको इस शरबत के फ़वाइद बता देते हैं कि ये किस किस चीज़ के लिए फ़ायदेमंद है। इसका फ़ायदा नंबर 1 ये है कि गला, हलक, सीना या ज़ुबान की जो खुश्की होती है उसको दूर करता है ये शरबत। नंबर 2, ये मैदा, आंतड़ियों और दिमाग में अगर कोई सोजिश हो जाए तो उसको दूर करता है। फ्लू हो, नज़ला हो, ज़ुकाम हो, खांसी हो, उसको दूर करता है और उसके लिए बड़ा इफ़ेक्टिव है। नए पुराने बुखार को दूर करता है। सीने में दर्द हो रही हो उसमें भी ये मुफीद है। कब्ज़ हो उसको मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर देता है। पुरस्कून नींद लाता है। अगर आपको नींद पुरस्कून नहीं आती तो आप इस शरबत को इस्तेमाल कर सकते हैं। बलगम मैदे से खारिज करता है। अगर आप बलगम के मरीज़ हैं तो उसके लिए आपके लिए ये एक नुस्खा कीमिया है। दमे के मर्ज़ को ख़त्म करता है। आवाज़ बैठ जाए तो उसको दूर करता है। मैदे में तज़ाबियत हुई वो उसको दूर करता है। जिगर की बीमारियों में भी मुफीद है। मैदे का अल्सर हो उसको सही करता है। फेफड़ों में सोजिश हो उसको दूर करता है। गर्दन, गुर्दे और मसाने के मर्ज़ में भी मुफीद है। पट्ठों को मजबूत करता है। खून की कमी हो जिसको अनीमिया कहते हैं उसमें भी ये शरबत बहुत ज़्यादा मुफीद है। वाइटल फोर्स कमज़ोर हो, आपकी कुव्वत मदाफ़त अगर कमज़ोर हो तो उसको भी मजबूत करता है। कैंसर के मर्ज़ में भी ये शरबत बहुत ज़्यादा मुफीद है। दिल का मर्ज़ हो उसके लिए भी मुफीद है क्योंकि इसमें गुलाब की फूल की पत्तियां हैं, वो दिल के अमराज के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद हैं। बनफशा बहुत ज़्यादा मुफीद है। अगर आपको लूज़ मोशन आ रहे हो उसमें भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। अगर आपको जिस्म पे खारिश हो, फोड़े हो या फिनसियाँ वगैरह निकली हों तो उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा मुफीद है। मैदे को ताकत देता है। सोजिश के मर्ज़ में फ़ायदेमंद है। आंतों से फासद मादों को दूर करता है। असाबी दर्दों को दूर करता है। पेशाब की जलन को दूर करता है। ये तो हैं इस शरबत के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। आप इसको डेली यूज़ कर सकते हैं। बड़ों के लिए ये दिन के खाने के 2 चमचे सुबह या शाम, और बच्चों के लिए चाय का छोटा चमचा दिन में 1 दफ़ा आप यूज़ कर सकते हैं। अब हमने इसको अपनी चीज़ों को दम पे लगा दिया घंटे के लिए। अब मिलते हैं घंटे के बाद।
घंटा हो चुका हुआ है, अब हम इसको ऊपर से उतारेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी कलर आ चुका हुआ है। अब हम इसको छाननी से छान लेंगे। आप देख सकते हैं अब हमने कढ़ाई को दोबारा चूल्हे पे रख लिया है और मीडियम फ्लेम है। अब इसमें आधा किलो चीनी शामिल करेंगे और उसको उतनी देर तक पकाते रहना जब तक ये थिक ना हो जाए। इसकी थिकनेस ही इसकी अलामत है कि शरबत तैयार हुआ है कि नहीं। दोस्तों, हमारा शरबत तैयार हो चुका हुआ है। इस शरबत के तैयार होने की निशानी सबसे बड़ी ये है कि इसके ऊपर झागनुमा आ जाती है और ये थिक हो जाता है। आपने इसको इतनी देर ही पकाते रहना जब तक ये थिक ना हो जाए और इसके ऊपर झागना आनी शुरू हो जाए। अब हमारा शरबत तैयार है। दोस्तों, हमारा शरबत तैयार हो चुका हुआ है। आप देख सकते हैं हमने उसको प्याले में डाला है। आप भी इसको घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और बाकी सारे जिस्म को भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है। आपने इसको घर में ज़रूर बनाना है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत ज़्यादा वैल्यू रखता है। अल्लाह हाफिज़।